हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाल और मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, क्या आपके फेसबुक एप्लीकेशन पे साउंड प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों। साउंड प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें एंड कैसे सॉल्व करें। जैसे कि दोस्तों आप किसी की स्टोरी देख रहे हो दोस्तों, तो दोस्तों आपको यहाँ पर साउंड की आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों। आपकी साउंड प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें एंड कैसे सॉल्व करें। आप देख पा रहे हो किसी की स्टोरी देख रहे हो दोस्तों, में साउंड प्रॉब्लम आ जाती है दोस्तों। तो प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें। जैसे कि आपने आपकी स्टोरी लगाई है या फिर किसी की आप देख रहे हो, तो यहाँ पर साउंड प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो इस प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें एंड कैसे सॉल्व करें, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं दोस्तों। तो वीडियो में एंड तक बने रहना है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब भी कर देना है। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को शुरू करते हैं। जिससे कि दोस्तों आपके मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम आ जाती है, तो इसको फिक्स आउट कैसे करें। तो आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन में जाने के बाद में दोस्तों सर्च बार में सर्च करना है फेसबुक एप्लीकेशन। इस पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ अपडेट आ रहा हो तो दोस्तों अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ से बैक होना है। बैक होने के बाद दोस्तों अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। मोबाइल सेटिंग पे जाने के बाद में दोस्तों आपको चले जाना है, ऐप्स का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन भी देखने के लिए मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको फेसबुक सर्च करना है। सर्च करने के बाद में दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर स्टोरेज यूज पे जाके क्लिक कैश कर लेना है। क्लियर डाटा नहीं करना है दोस्तों। और डाटा यूज पे जाके अगर ये ऑन ऑफ हो तो इनको सही कर लेना है। और यहाँ पर परमिशन पे जाके ना, जैसे माइक्रोफोन हो ये डोंट अलाउ हो तो अलाउ कर लेना है दोस्तों। इस प्रकार से प्रॉब्लम आ जाती है। और यहाँ से सब कर लेना है अलाउ। अलाउ करने के बाद दोस्तों मैंने नोटिफिकेशन पे जाके अगर ऑफ हो दोस्तों तो ऑन कर लेना है। और इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर साउंड का ऑप्शन आएगा, साउंड को भी ऑफ हो तो ऑन कर लेना है दोस्तों। इतना करने के बाद में दोस्तों जैसे कि यहाँ पर रिंग्स है, इनको भी कर लेना है। इतना करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ से बैक होना है। बैक होने के बाद में दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर अपने साउंड वाइब्रेशन में चले जाना है। जैसे कि यहाँ पर मिल जाता है आपको साउंड एंड वाइब्रेशन। इस पर जाने के बाद में दोस्तों आपको ट्राई अगेन करना है। ट्राई अगेन करने के बाद में दोस्तों अगर आपकी रिंगटोन डाउन इस साइलेंट हो तो इनको सही कर लेना है दोस्तों। इतना करने के बाद में दोस्तों आपको ट्राई अगेन करना है अपने फेसबुक एप्लीकेशन पे जाके। जैसे फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद में दोस्तों हम स्टोरी चलाएंगे दोस्तों। पहले कम आवाज़ कर लेते हैं दोस्तों। जैसे कि मैं कम आवाज़ करने वाला हूँ दोस्तों। आपको यहाँ पर करना क्या है, सिंपली चले जाना है अपने स्टोरी एप्लीकेशन, किसी की भी स्टोरी में चले जाना है। स्टोरी में जाने के बाद में दोस्तों यहाँ आवाज़ आना शुरू हो जाएगी दोस्तों। इस प्रकार से आवाज़ आ जाएगी दोस्तों। तो आई होप दोस्तों आपके साथ बहुत महंगी दौलत हो तुम मेरे लिए, आई होप दोस्तों आपको मेरी बहुत वीडियो पसंद आए। महंगी वीडियो को लाइक दौलत हो एंड तुम मेरे शेयर लिए। सब्सक्राइब जरूर कर लेना है दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों। वीडियो समाप्त होती है।